तो दोस्तों आज की वीडियो में जिस प्रोडक्ट की हम अनबॉक्सिंग और क्विक रिव्यू करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है। इस टाइम इस सिचुएशन को देखते हुए मैंने ऑर्डर किया है अमेजोन से डॉक्टर ट्रस्ट की तरफ से आने वाला ये पल्स ऑक्सीमीटर। ये पल्स ऑक्सीमीटर काफ़ी बढ़िया है क्योंकि इसकी रिव्यू रेटिंग आप देखो, ये काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है क्योंकि डॉक्टर ट्रस्ट की तरफ से ये आता है और मैंने इसको पर्सनली बहुत ही रिसर्च करने के बाद में खरीदा है। वैसे इसके सस्ते वाले भी ब्रांड आपको मिल जाएंगे, पल्स ऑक्सीमीटर काफ़ी सस्ते भी मिल जाएंगे, 1500-2000 तक भी मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप पैसा लगा ही रहे हो तो थोड़ा बढ़ाकर अगर आप लगाते हो तो आपको एक अच्छा ब्रांड मिल जाएगा। ये मुझे पड़ा है 4000 रुपये का, आप मेरी स्क्रीन पर यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और इसको कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। वैसे यूज़ करने के लिए मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन यूट्यूब से जितना मैंने सीखा है वो आपको बताने की कोशिश करूँगा कि किस तरह से पल्स वगैरह सारी चीज़ें लेते हैं। तो चलिए फटाफट इसको अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे किस तरह से सारा सेटअप होता है और किस तरह का पूरा चीज़ें जो है निकल के आती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अमेजोन से ये मुझे आया है, तो कोई भी ये पेड रिव्यू नहीं होने वाला है। मेरे चैनल के ऊपर केवल उन्हीं प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और रिव्यू होती है जो मैं अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन मंगाता हूँ। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं पैकिंग कुछ इस तरह की है, सैनिटाइज वगैरह किया था इसलिए जो है इसकी हालत ऐसी हो रखी है। इसको फटाफट करेंगे अनबॉक्स और देखेंगे कि बॉक्स के अंदर किस तरह का हमें हमारा पल्स ऑक्सीमीटर देखने के लिए मिल जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं डॉक्टर ट्रस्ट की तरफ से आने वाला पल्स ऑक्सीमीटर, ये जो है 201 इसका मॉडल नंबर है। सिग्नेचर सीरीज़ का ये पल्स ऑक्सीमीटर है और इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो रोहित शर्मा जी हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी ये टीवी के ऊपर ब्रांडिंग भी करते हैं इस ब्रांड की। डॉक्टर ट्रस्ट के और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोडक्ट आते हैं। डॉक्टर ट्रस्ट का ही मेरे पास थर्मामीटर भी है तक, क्योंकि घर के अंदर रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। कब टेम्परेचर कम या ज़्यादा हो तो उसको नापने के लिए काफ़ी जो है हेल्प मिलती है। तो इस प्रोडक्ट की बाइंग लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा क्योंकि काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है। अभी फटाफट इसको अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाती है, किस तरह से सारी सेटिंग जो है वो होती है। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर कुछ इतनी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएगी। कुछ पेपर वर्क यहाँ पर आपको देखने के लिए मिला है, आपका डिवाइस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उसके साथ में स्ट्रिप दी गई है कि कहीं ये आपके हाथ से गिर ना जाए, छूट ना जाए, उसके लिए स्ट्रिप दी गई है। डॉक्टर ट्रस्ट की तरफ से ही आता है, क्वालिटी अच्छी है और इसके बारे में तो आप जानते ही हैं कि डॉक्टर ट्रस्ट के जो ब्रांड हैं वो काफ़ी अच्छे रहते हैं, इनके जो प्रोडक्ट हैं वो काफ़ी अच्छे रहते हैं। इसके ऊपर एक स्टिकर लगी है, सबसे पहले उसके बाद इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पर फ्री आपको सेल दिया गया है। आमतौर पर जो अच्छे ब्रांड होते हैं उन्हीं के साथ में सेल वगैरह जो है वो फ्री दिया जाता है। और तो चलिए इसको फटाफट सेटअप करेंगे और सेटअप मैं आपको यूज़ करके बताऊंगा कि कैसे इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे की तरफ यहाँ पर इसका सेल लगता है, वो मैं आपको भी लगा कर दिखा दूंगा। देखिए यहाँ पर आप इसे बहुत ही आसानी से स्लाइड करके सेल यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं सेल इंसर्ट कर देता हूँ सबसे पहले। दोस्तों ये प्रोडक्ट आपके घर में होना बहुत इंपॉर्टेंट है आज की डेट में, क्योंकि हो ये रहा है कि जब ऑक्सीजन लेवल काफ़ी हद तक गिर जा रहा है तब हमें पता चल रहा है कि हमारी बॉडी के अंदर कोई प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो चुकी है। तो ये प्रोडक्ट होने से आप पता लगा सकते हैं कि हमारा ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल है कि नहीं है, हमारी पल्स रेट कैसी आ रही है, इन सब चीज़ों को जो है आप यहाँ पर देख सकते हो। तो चलिए इसको मैंने सेटअप कर दिया है और अभी इसको स्विच ऑन करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इस बटन को दबाना है। यहाँ पर यूज़र मैनुअल बुक भी आपको दिया गया है, किस तरह से इसको इस्तेमाल करना है, पूरी डिटेल यहाँ पर मेंशन करी गई है। आप इसको डीपली पढ़ के पूरा यहाँ पर स्टडी कर सकते हो। चलिए इन सब चीज़ों को रख लेते हैं साइड में। स्टेप हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं, पीछे की तरफ यहाँ पर स्टेप लग जाता है इसके अंदर। ये देखिए इसकी स्ट्रिप को हमने यहाँ पे लगा दिया है और अभी इसे आप ऑन कर लीजिए। ये देख लीजिए ऑन हो चुका है, फिंगर आउट लिख कर आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। तो इसको चेक करने से पहले आप अपनी उंगली को ठीक तरीके से साफ़ कर लीजिए। उंगली को साफ़ अगर कर लेते हैं तो फिर सिंपली आपने उंगली इसके अंदर प्लग इन कर देनी है और प्लग इन करके इसको जो है कुछ इस तरह से आपने इसमें जो आपका ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल होता है वो 94 होता है। वैसे इसमें 1-2 पॉइंट का वेरिएशन हो सकता है और अगर बिल्कुल एक्यूरेट आप चेक करना चाहते हो तो तकरीबन आप जो है 6 से 8 मिनट वॉक करके आइए या फिर रन करके आइए, उसके बाद अपना ऑक्सीजन लेवल जो है वो चेक कीजिए, तब आपको और अच्छे से यहाँ पर पता चल जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ऑक्सीजन लेवल जो है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आपको 98 का देखने के लिए मिल रहा है। तो मेरा जो ऑक्सीजन लेवल है वो बिल्कुल नॉर्मल है और जो यहाँ पर PI इंडेक्स है वो भी यहाँ पर नॉर्मल आपको देखने के लिए मिल रहा है। पल्स रेट आप यहाँ पे देख सकते हो।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ी देर लगाने के बाद में ये स्टेबल हो जाता है, मतलब तकरीबन आपको 1.5 से 2 मिनट इसको अपने फिंगर के ऊपर लगा के रखना है, तब जाकर आपका जो हार्ट रेट है और आपका जो ऑक्सीजन लेवल है वो करेक्ट ये बता पाएगा। वैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो कंटिन्यू मैं बोल रहा हूँ, तो बोलने में भी काफ़ी एनर्जी लगती है, इसलिए जो है मेरा जो पल्स रेट है वो फ्लैक्चुलेट कर रहा है। देख लीजिए 84 जा रहा है, कभी 70 आ रहा है। मैं बोलना बंद कर दिया, ये 80 के पास में आ गया है। जैसे ही मैं बिल्कुल शांत हो जाऊँगा ये पल्स रेट बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। तो ये बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रहा है। मेरा ऑक्सीजन लेवल देख लीजिए 98 के ऊपर दिखा रहा है, 99 98 के आसपास दिखा रहा है। तो अगर 1-2 पॉइंट ऊपर नीचे भी हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर ये 94 हो जाता है तब आपको टेंशन वाली बात है, 94 के नीचे जाता है तो टेंशन वाली बात है, इसको अपने ध्यान में रखना है। ठीक है दोस्तों, तो मेरी तरफ से ये प्रोडक्ट बिल्कुल अच्छा है, अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। अगर इसको बाई करना चाहते हो तो इसकी बाइंग लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करके अपना प्यार सपोर्ट दिखा दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। आज के लिए कुछ इतना ही था। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।